एक गली में एक कुत्ता रहता था, नाम था मोती। और उसी गली में एक बिल्ली रहती थी, नाम था मीना। दोनों हमेशा एक दूसरे से झगड़ते रहते थे। एक दिन तेज बारिश शुरू हो गई। मीना छत पर फंस गई और नीचे नहीं उतर पा रही थी। मोती ने यह देखा तो जोर जोर से भौंककर लोगों को बुलाया। लोगों ने सीढ़ी लगाकर मीना को नीचे उतार लिया। उस दिन के बाद मीना ने मुस्कुराकर कहा, तुम बुरे नहीं हो। मोती ने पूंछ हिलाई और दोनों अच्छे दोस्त बन